أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، یہ سورہ ناس کا درس ہے. گزشتہ سورہ فلق کے درس میں یہ بات عرض کی جا چکی ہے کہ یہ دونوں سورتیں ایک ساتھ نازل ہوئی تھی. دونوں سورتوں کی ملا کر 11 آیتیں ہیں. یہ دونوں ایک ساتھ نازل ہوئی، اور نازل ہونے کے لیے جو واقعہ تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہودیوں کی طرف سے جادو کیا جانا، اور اللہ کی طرف سے اس کے علاج کے طور پر یہ دو سورتیں نازل کی گئی تھی. سورہ فلق میں، جس کو ہم قل اعوذ برب الفلق کہتے ہیں، اس میں بھی چند چیزوں سے پناہ مانگی گئی ہے، اور سورہ ناس میں بھی پناہ مانگی گئی ہے. سورہ فلق میں چار چیزوں سے پناہ مانگی گئی تھی، جس کا تعلق انسان کی دنیاوی زندگی سے، اور اس کی جسمانی زندگی سے. اور یہ سورہ ناس میں آج جو سورت ہے، اس میں جو پناہ مانگی گئی ہے، وہ شیطان کے وسوسوں سے پناہ مانگی گئی ہے، جو انسان کی دینی زندگی سے تعلق رکھنے والی چیز ہے. دنیاوی زندگی سے تعلق رکھنے والی چار پریشانیوں کی پناہ مانگنے کے لیے اللہ کا ایک نام استعمال کیا گیا تھا، اور یہاں دینی زندگی کی پریشانی، یعنی شیطان کے وسوسوں سے پناہ چاہنے کے لیے اللہ کے تین نام اور تین صفت استعمال کی گئی ہے. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں، قل اعوذ برب الناس، کہ نبی جی آپ فرما دیجئے کہ میں پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے رب کی، ملک الناس، لوگوں کے مالک کی، الہ الناس، لوگوں کے معبود کی پناہ مانگتا ہوں. کس سے؟ من شر الوسواس الخناس، چھپ جانے والے شیطان کے وسوسوں کی برائی سے. الذی یوسوس فی صدور الناس، کہ جو انسانوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے. من الجنت والناس، اور یہ شیطان جو ہے، جس کے وسوسے سے پناہ چاہی جا رہی ہے، وہ شیطان جناتوں میں سے بھی ہے اور انسانوں میں سے بھی ہے. یعنی کسی قسم کا بھی شیطان ہے، چاہے جنات میں سے ہے یا انسان میں سے ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں، ان کی شر سے، ان وسوسوں کی برائی سے پناہ چاہتا ہوں. یہ سورت باق کا ترجمہ ہے. اسی سے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ اس میں خاص طور سے شیطان کے وسوسوں سے پناہ چاہی گئی ہے، اس لیے کہ شیطان جو ہے انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. قرآن کریم کی بہت ساری آیتوں میں اس کو ذکر کیا گیا ہے. اس کی دشمنی کی وجہ یہ ہے کہ وہ حسد کی وجہ سے انسان کا دشمن بنا ہے. اللہ جل شانہ نے انسان کو، اور انسانوں کے باپ، تمام انسانوں کے باپ سیدنا حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو جو مقام اور مرتبہ دیا، اس کی وجہ سے اس نے حسد کیا کہ لائق میں تھا، اور دے دیا ان کو گیا. ایک قسم کی حسد اور جیلسی، جس کی وجہ سے وہ انسانوں کا دشمن بنا، اور اس نے اللہ جل شانہ کے سامنے قسمیں کھا کر یہ بات کہی تھی کہ میں ان انسانوں کو، یعنی آدم کی اولاد کو، صحیح راستے سے بھٹکانے کی پوری کوشش کروں گا. قرآن میں اس کی آیت موجود ہے کہ میں ان کو سامنے سے آؤں گا، پیچھے سے آؤں گا، دائیں سے آؤں گا، بائیں سے آؤں گا، ہر طرف سے آ کر ان کو وسوسے ڈال کر گمراہ کر کے ان کو جہنم میں لے جانے کی کوشش کروں گا. چنانچہ شیطان دشمن ہے، اور وہ اس کی کوشش کرتا ہے. کیا کوشش کرتا ہے شیطان؟ کوشش کرتا ہے کہ انسان گناہوں میں مبتلا رہے، فسق فجور میں، گمراہیوں میں مبتلا رہے. خوب کوشش کرتا ہے اس کے لیے وسوسے ڈالتا ہے،
खुद भी करता है, अपने चेलों से भी करवाता है, मुख्तलिफ तरकीबों से करता है। लेकिन कभी ऐसा होता है कि इंसान जो है शैतान के इस वसवसे में और बहकावे में नहीं आता, जिसके पास स्ट्रॉन्ग ईमान और जिसके पास आमाल मजबूत होते हैं वो कभी उसके वसवसे में नहीं आते, तो फिर शैतान का दूसरा वार कहाँ होता है? फिर शैतान ये चाहता है कि ये जो नेक काम कर रहा है, ये जो आमाल कर रहा है, उन आमाल को खराब किया जाए, इन आमाल को बिगाड़ा जाए, ऐसा बिगाड़ा जाए कि इनका सवाब ही ना मिले। सवाब तो क्या है कि उसके बजाय नुकसान हो जाए, इसकी कोशिश करता है। इसके लिए फिर वो वसवसे डालता है और वसवसों में रिया यानी दिखलावा उसके अंदर पैदा करने की कोशिश करता है कि देखो मैं कितना बड़ा इबादतगार हूँ, दिखलावा और शोहरत इसके जज्बे अंदर डालता है। और आदमी कभी इसमें बहक जाता है कि लोगों के दिखलावे के लिए फिर नहीं करना तो भी कर रहा है ताकि लोग अच्छा कहें, लोग देखें तो मुझे बड़ा नेक कहें। इस किस्म के वसवसे के जरिए से अब जो बंदा अमल अल्लाह के बजाय लोगों के दिखलावे के लिए करेगा तो उसके अमल का तो सवाब ही चला गया, उल्टा उसको नुकसान हो सकता है। तो पहली कोशिश शैतान की ये होती है कि उसको गुनाहों में मुबतला करे। नहीं होता गुनाहों में मुबतला तो उसकी नेकियां खराब करने की कोशिश करता है, वसवसे डालता है दिखलावे के, या फिर ये कि तकब्बुर के वसवसे डालता है, दुनियावी एतबार से माल का, ओहदे का और तंदुरुस्ती का, मुख्तलिफ किस्म का तकब्बुर होता है। एक दीन का भी तकब्बुर डाल देता है, नेक अमल कर रहा है उसको दीन का तकब्बुर डालता है। फिर वो आदमी ऐसा होता है कि अपने आप को सबसे अच्छा समझ रहा है, बाकी सबको जो वो अमाल नहीं कर रहे उनको घटिया हकीर समझ रहा है। फिर ऐसा समझ रहा है कि मैं अकेला ही नेक आदमी हूं तो मैं ही जन्नत के काबिल हूँ, यह सब तो जहन्नम के काबिल है। दीन का एक घमंड और तकब्बुर, और ये बहुत खतरनाक चीज है। दुनिया का तकब्बुर भी सख्त बीमारी है, लेकिन दीन का तकब्बुर उससे भी खतरनाक बीमारी है। तो इसलिए इस सूरत के अंदर खास तौर से शैतान के वसवसों से पनाह चाहने को हमें सिखाया गया है। इसलिए कि देखो इंसान के दुश्मन दो तरीके के होते हैं, दो तरीके के। एक इंसानी दुश्मन है, इंसान का दुश्मन कोई इंसान है, वो चाहता है कि इसको इसके अंदर रुकावटें डाले, तो वो तो नजर आने वाला है ना, इंसान तो नजर आने वाला दुश्मन है। तो उससे बचाव के लिए कुरान ने अलग तरीके बतलाए, बहुत सारी जगह पर उसके आए थे कि कोई इंसान होकर आपका दुश्मन है, आपसे नफरत करता है, आपके रास्ते में रुकावटें डालने की कोशिश करता है, तो उससे बचाव के लिए क्या करें कि आप उसके साथ अच्छा सलूक करें, आप उसके साथ अखलाक से पेश आए। दिखने वाला दुश्मन है, उसको अखलाक के साथ, सलूक के साथ और सबर के साथ उसके साथ पेश आना है, वो नरम हो जाएगा। है कुरान में इसकी आयत है, कान्नहु वलीयुन हमीम, क्या फिर वो तुम्हारा दोस्त बन जाएगा? जो दुश्मन था, अच्छा सलूक करने की वजह से वो तुम्हारा दोस्त बन जाएगा। इंसान है ना, अल्लाह ने उसको इंसान बनाया है, तो चाहे अभी दुश्मनी पर है लेकिन मुसलसल उसके साथ अच्छाई होती रहेगी तो धीरे धीरे वो पिघलेगा और पिघल कर वो दोस्त बन जाएगा। तो इंसान दुश्मन है, उसके साथ बचाव का ये तरीका है। और ना दिखने वाला दुश्मन यानी जिन्नात और शैतान, ना दिखने वाला दुश्मन है, दिखाई नहीं दे रहा तो करे क्या, इससे बचाव के लिए क्या करे? तो उससे बचाव के लिए यही है कि अल्लाह की पनाह में आ जाए, जिस अल्लाह का उस शैतान पर कंट्रोल है, जो अल्लाह हमेशा उस शैतान को भी देख रहा है, हमको भी देख रहा है, उसी अल्लाह की पनाह में आए कि अल्लाह तू हमें बचा ले शैतान के वसवसों से। हम कमजोर लोग हैं, अगर किसी वसवसे में बहक गए तो फिर किया कराया हमारा सब बर्बाद हो जाएगा, इसलिए अल्लाह तू हमें इससे हिफाजत में रख। इस तरह से अल्लाह की पनाह में आना और शैतान के वसवसों से और उसमें बहक जाने से वही बंदा बच सकता है जिसको अल्लाह जल्ल शानू बचाए। तो इसके लिए ये आप देखें कि अल्लाह जल्ल शानू से शैतान से वसवसे शैतान के वसवसों से पनाह चाहने वाली जो सूरत है इसको सबसे अखीर में रखा। कुरान करीम की आखिरी सूरत कही जाती है, ये
नाजिल होने के बाद एतबार से आखिरी नहीं है, लेकिन ये कुरान जो जमा हुआ उसमें आखिरी है, और जमा होने में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बतलाई हुई तरतीब पर जमा हुआ है। खैर, तो आखिरी सूरत यह रखी गई और पहली सूरत सूरह फातिहा रखी गई। कुरान जिस तरह से स्टार्ट होता है और ख़त्म होता है, सूरह फातिहा में भी हम उसके दर्स में सुन चुके कि सूरह फातिहा में क्या है। सूरह फातिहा में अल्लाह की तारीफ, अल्लाह की हमद बयान करने के बाद अल्लाह से हिदायत और सिरात मुस्तकीम को मांगा गया है कि अल्लाह हमें इहदिना सिरात मुस्तकीम, हिदायत वाले सीधे रास्ते पर हमें चला दीजिए, वो मांगा गया है। और इसके अंदर शैतान के वसवसों से और उसकी तरफ से आने वाली रुकावटों से पनाह चाही गई है। इन दोनों में जोड़ ये है कि जब बंदा, कोई भी बंदा है, अल्लाह की तरफ से सिरात मुस्तकीम की हिदायत मिले बगैर सीधे रास्ते पर नहीं चल सकता। जो भी सीधे रास्ते पर चलेगा, नेक अमाल करेगा, वो अल्लाह की तौफीक से ही करता है। तो उसमें अल्लाह के सामने हिदायत मांगो, सिरात मुस्तकीम मांगो, तौफीक मांगो, और बीच का जो पूरा कुरान है वो हिदायत वाला रास्ता है, उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी बनाओ। और कुरान वाले सिरात मुस्तकीम और सीधे रास्ते पर चलने के लिए, सीधे रास्ते पर चलने के लिए, कुरान वाली ज़िंदगी बनाने के लिए बीच में जहाँ शैतान की तरफ से रुकावटें आती है, तो आखिर में बतला दिया गया कि उससे अल्लाह की पनाह चाहो, कि अल्लाह हमें इससे हिफाजत में रख। इसलिए कि कोई बंदा सीधे रास्ते की हिदायत मिल भी गई है, चलने की कोशिश भी कर रहा है, लेकिन जहाँ रुकावटें आती है तो उससे बंदा हार जाता है, रुक जाता है, वहाँ अगर वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाए, अल्लाह की पनाह में आ जाएगा, तो रुकावट जो आई है वो हट जाएगी और बंदा सिरात मुस्तकीम पर चलता चला जाएगा। तो इसलिए पहले नंबर पर सूरह फातिहा रखी, आखिर में ये रखी है। अब इस सूरत की फजीलतों में, जैसे कि सूरह फलक में भी बतलाया था, वही फजीलत इस सूरत के भी है कि इसको बार बार पढ़ना है, अपने बच्चों को भी पढ़वाना है, अपनी औरतों को भी पढ़वाना है, सोने के वक्त भी पढ़ना है, उठने के वक्त भी पढ़ना है। इसी में ये शैतान के वसवसों का इलाज है, शैतान के वसवसों का इलाज इसमें छुपा हुआ है। वरना शैतान के वसवसों की वजह से आदमी के घर के अंदर भी नुकसान पहुंचा देता है। हदीस बाग में मौजूद है वो बात कि शैतान, मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि शैतान समंदर पर अपना तख्त लगाता है और उसकी मजलिस लगाता है, जिसमें वो दूसरे छोटे छोटे शैतान की कारगुजारी लेता है, पूछता है कि तुमने क्या क्या किया आज। कोई कहता है कि मैंने फलाने को झूठ बोलवा दिया, कोई कहता है कि मैंने कोशिश की और फलाने को नमाज छोड़वा दी, कोई कहता है मैंने ये किया। फिर एक कोने में एक छोटा शैतान बैठा हुआ है, उसको बोलता है तूने क्या किया। बोले मैंने कोई ख़ास काम नहीं किया है, मियाँ बीवी थे उनमें किसी वजह से लड़ाई करा दी, यहाँ तक के तलाक तक न बहुत पहुँच गए। ओहो, कहता है सबसे अच्छा काम तो तूने किया है, मियाँ बीवी में लड़ाई कोई छोटी बात थोड़ी ना है, तलाक हो जाना छोटी बात है। इसीलिए तो हदीस में क्या फरमाया कि तलाक की वजह से रहमान का अर्श हिल जाता है। इसलिए कि तलाक सिर्फ कहने के लिए तलाक नहीं होती, उसकी वजह से खानदानों में लड़ाई और खानदानों में नफरतें, जो इंसानों को आपस में एक दूसरे के साथ मिलने के लिए कहा गया था, वो इंसान एक तलाक की वजह से फिर जिंदगी भर एक दूसरे से मिलते नहीं है, जिंदगी भर की नफरतें अदावतें छुप जाती है इनके अंदर। तो शैतान इसकी कोशिश करता है, वसवसे डालता है, हमारे घरेलू जिंदगी में भी वसवसे डालता है। बीवी को अगर ऐसी बात समझाता है, शोहर को ऐसी बात समझाता है, और वो वसवसे डाले हुए है, अब ये घर पहुंचा और उसने देखा कि ये हो रहा है, तो जो वसवसा डाला था उसकी वजह से वो बात पक्की होती नजर आती है। फिर वो कुछ करना चाहता है कि जिसकी वजह से तलाक तक नौबत पहुंच जाए। तो ये घरेलू जिंदगियों में जो परेशानियां हैं, झगड़े हैं, ये शैतान के इस वसवसों की वजह से होते हैं। तो उससे पनाह चाहने के लिए भी हमें ये सूरत सिखाई गई है कि इस सूरत को बार बार पढ़े, इसके अंदर जो अल्लाह की हिफाजत मांगी गई है, अपने दुआओं में भी अल्लाह की हिफाजत मांगे। इस तरीके से हम इन चीज़ों से बच सकते हैं और इन चीज़ों से बचकर ही हम दीन के मुताबिक आसानी के साथ ज़िंदगी गुजार सकते हैं, वरना इन रुकावटों के साथ तो फिर हम मंजिल चलते चलते रास्ते में बैठ जाएंगे, थक जाएंगे या रास्ता बदल देंगे। तो ये इस सूरत का आखिरी पैगाम था। अल्लाह जल्ल शानुहु हमें इसका सही समझ और अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सवाल के अंदर एक सवाल आया था कि सदक़े फितर की मकदार कितनी है। रमज़ान मुबारक आ रहा है, रमज़ान में सदक़े का और सदक़तुल फितर का एक निज़ाम होता है, शरीयत ने उसको वाजिब भी किया हुआ है
कि हर हैसियत वाला आदमी अपने घर में अपने जितने पर्सन हैं, जितने लोग हैं, उनके हिसाब से एक एक सदका फितर निकाले। तब सदका फितर की मकदार कितनी, तो देखिए सदका फितर की मकदार के मुतालिक एक गलत फहमी आम तौर से पाई जाती है लोगों के अंदर। लोग किसी को भी आप पूछेंगे तो बस यही जवाब होता है कि 1.25 किलो गेहूं या 2 किलो गेहूं या उसकी कीमत। तो सदका फितर ये नहीं है। सदका फितर में सही तरतीब ये है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की रिवायत भी है इस सिलसिले में कि एक सा खजूर या एक सा किशमिश, ये अल्फाज है जो है, या फिर निस्व सा गेहूं या निस्व सा जौ, ये अल्फाज है। एक सा का मतलब होता है कोई 3.5 किलो में थोड़ा कम होता है, इसलिए एहतियात के साथ 3.5 किलो कहते हैं। एक सा का मतलब वो उस टाइम का वजन था, 3.5 किलो खजूर या 3.5 किलो किशमिश यानी सूखी द्राक्ष जिसको हम कहते हैं। सदका फितर की असल मकदार ये है। हाँ, जो आदमी नहीं अदा कर सकता तो उनके लिए है कि भाई ठीक है निस्व सा गेहूं के जरिए से, यानी तादाद भी आधी कर दी गई, 3.5 के बजाय 1.25 किलो कर दी गई और क्वालिटी भी डाउन कर दी गई कि भाई खजूर और किशमिश का भाव महंगा है तो उसकी बजाय गेहूं या जौ के भाव के जरिए से। तो ये गेहूं के जरिए से और 1.25 किलो और 2 किलो के जरिए से सदका फितर अदा करना उन लोगों के लिए कि जो उतना नहीं कर सकते, जो खजूर और किशमिश के जरिए से नहीं कर सकते। कोई आदमी हैसियतदार है और खजूर और किशमिश के जरिए से सदका फितर अदा कर सकता है, उसके बावजूद गेहूं से करेगा तो अदा तो हो जाएगा, लेकिन वो अदा होना भी क्या अदा हुआ, इसलिए कि सदका फितर शरीयत ने क्यों रखा है। रिवायतों में ये बात मौजूद है कि रमजान मुबारक पूरा गुजरा, उस रमजान में रोजों में कुछ कमी आ गई, तरावी में कुछ कमी आ गई, तो इस कमी को पूरा करने के लिए सदका फितर रखा गया है। दूसरी वजह यह है कि रमजान के आखिर में फिर ईद आती है, तो ईद में गरीब लोग भी ईद की खुशी में शामिल हो जाए, इसलिए सदका फितर रखा है। ऐसी हिकमत है सदका फितर की। अब अगर आप देख लीजिए कि जैसे एक फैमिली है, जैसे मेरा घर है, उसमें 5 आदमी है, 5 आदमी। अब मैं 5 आदमियों का सदका फितर निकालता हूँ, किस से, गेहूं के जरिए से, 2 किलो गेहूं, 2 किलो गेहूं की वैल्यू होती है 40 रुपये। 5 सदका फितर मेरे घर के निकले, मैंने 200 रुपये निकाले, मेरी पूरी फैमिली का सदका फितर बना 200 रुपये। अब मैं किसी गरीब को कहता हूँ बिलो तुम्हारे ईद के अंदर शामिल कर लेना, 200 रुपये में क्या उसकी ईद सही बनेगी, उसके बच्चे के एक जोड़े कपड़े नहीं आ सकते इसके अंदर, एक जूता नहीं आ सकता उसका, कैसे उसकी ईद सही बनेगी। तो खजूर जो खजूर आम तौर से हम लोग खाते हैं 200-300-400 रुपये वाली, या सूखी द्राक्ष जो हम खाते हैं उसकी वैल्यू के जरिए से सदका फितर अदा किया जाए। 200 रुपये की खजूर का सदका फितर आप अदा करेंगे तो वो कोई बनेगा 700 रुपये के करीब, 3.5 किलो का 700 रुपये सदका फितर हुआ। अब मेरे घर में 5 लोग हैं तो कोई 3500 रुपये सदका फितर के बन गए। अब मैं किसी गरीब को बुलाकर कहता हूँ कि ये मेरी पूरी फैमिली का सदका फितर है, आप ले लीजिए ईद की खुशी में शामिल हो जाए, तो यकीनन उसको ईद की खुशी होगी, 200 रुपये में क्या खुशी होने वाली है। तो इसलिए सदका फितर की मकदार में एक गलत फहमी पाई जाती है, उसको दूर किया जाए। हैसियतदार लोगों से यही मशवरा होगा, यही दरख्वास्त होगी कि सदका फितर खजूर और किशमिश के जरिए से अदा करें। नहीं है, आखिरी दर्जा यही है कि फिर गेहूं 1.25 किलो 2 किलो या जौ 1.25 किलो 2 किलो के जरिए से अदा किया जाए। अल्लाह जल्ल शानो में सही समझ बल्कि तो